इसके बाद ऐसा कोई भी नेता बता दिए या कोई भी पार्टी ऐसा आया हो जो माइनॉरिटी या दलित के लिए जो है वो सही काम किया हो। सिर्फ वो ठगने का काम किया 1947 के बाद, आज तक एक भी बता दीजिए। अभी वो मिसाल के तौर पर आप ले लीजिए, लोकसभा 2024 विधान लोकसभा का चुनाव हुआ, लेकिन बहुत सारे उसमें पार्टी हैं, समाजवादी है और भी आरजेडी है, टीएमसी है, लेकिन ये सब तो सरकार में नहीं है। लेकिन जो सरकार में है वो चंद्रबाबू नायडू टीडीपी, जो कि आंध्र प्रदेश से आते हैं, और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, जो कि जातीय जनगणना के सबसे पक्षकार जो थे वो वही थे। लेकिन जब सरकार बनने की बात आई तो एक भी माइनॉरिटी को शपथ 1947 के बाद ऐसा पहली बार हुआ जो एक भी माइनॉरिटी शपथ नहीं लिया। और ये दोनों नेता जो बहुत अपने आप को वो माइनॉरिटी के हमदर्द बनते हैं, लेकिन ये दोनों एक मरते भी नहीं बोले और अभी तक कोई ऐसा स्टेटमेंट भी नहीं आया है